वाह भाई वाह की गल ओके हाथ ताले पीवो ठीक नहीं रही क्या आई बात असा मेले कमाने तू इंदे सूटे काट मैं उदे कटे ठीक है मैं तेरे वाला हुक्का ने जिक्का मुंह के सूटा मार न मालूम होवे हुक्का पींदे बैठे न मालूम होवे मुंह ठोड़ दीती बैठे ओ ए डेरे वाला हुक्का ते ए ताला वाला हुक्का बड़ी लंबी है ते मुलक थोड़ी पीती रखो मैं आगे दिथे मैं जेडी शाम नाल बलती पई है मेरे सिर ते आवे ये तेरे सिर ते अगारे न रखा था मैं भी इस तेरे सूटे काट सकना ये तो बड़ा नशेड़ी यार रात ले मेरी टोपी जाता गते ने मिस पापी यही डर मैंने देखो जरी एक ठोका मारे नंत्री जी मंजी भाईल है ना बाबा हे से पारू असा सहूलत तेरे ते भरा खर्चा बोल ओए शबू चाख लावणी है तो थोड़ा थोड़ा मेरे दामन से पानी पी दिया मेरा हुक्का है पहला है हां तू मेरा हुक्का है मैं तैनू जे चले देला तू चले पी सकना आज जिथे वे तमाकू है गोल्डी वे घते सारे टबर ते पान कढाए थे हुन तो बस हे बाले यादे पंजड़ राती 12 बजे फकार पे आंदे छोटे हुक्के नु लगा बैठो इंदा पानी कढे कर काली तेरे पे नु आदा पियाई धर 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 बाबे दोर बाबे नु दोर कीती ओ से दी नड़ी दे विच अंगल टपाई सारी मैल बाहर आ पई ए नहीं चगल बरिया जल्दी जल्दी राज के पी लवा गुम्मा रमजान ना पे रकात नाल खड़े हो तो की बात इकराम करना इकराम मां रमजान दा ते इकराम आगे तुम्हारे पे रोदा बने आई तू जन्नू दी रोटियां भरियां आ मामा इना सारा अंदर ने रकात नाल खड़े बसे पे कुत्ते सारे द्वारे समुचे ओके आगे कुत्ते ये घर का हां जल्दी आओ